अस्सलाम वालेकुम, दिस इज ताहिर फ्रॉम अमेरिकन रिव्यू पाकिस्तान। तो जी दोस्तों, एक बार फिर हाजिर है एक नए आइटम के साथ। ये बहुत ही एंटीक चीज़ है, यूनिक आइटम है। ये 19 सेंचुरी का आइटम होता है, उसका गन है, ये आप देख सकते हो। बाकी इसके पैकिंग है, इसमें ये स्टील का चरा डालता है और ग्रीन गैस पावर से चलता है। अब इसमें कुछ चरे वगैरह डालते हैं और फायर करके दिखाते हैं अब दोस्तों को। जाएंगे तो ये इस तरह लोड होगा। तो जिस दोस्त को भी चाहिए तो हमसे रब्ता कर सकते हो, ये आपको करवा देंगे डिलीवर।